हेलो गाइस, वेलकम टू एग्जाम नेविगेटर्स। जैसा कि आप सबको पता है कि आपकी एग्जाम्स बिल्कुल पास में आ चुकी है। अब किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए लगता क्या है? दो चीज़ें। पहला, एक अच्छा कंटेंट जो हम बना चुके हैं अपने यूट्यूब चैनल पे। आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, आपको 50 डेज बैच मिलेगा, उसमें सारा कंटेंट है थ्योरेटिकल वाइज। दूसरा, किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए लगती है प्रैक्टिस विथ डिटेल्ड सॉल्यूशन, उसकी एक अप्रोच क्वेश्चंस की। सेकंड वाली प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने के लिए हम एक बैच लेकर आए हैं, उसका नाम है परिश्रम बैच। परिश्रम बैच में पूरी तरीके से हम आपको प्रैक्टिस करवाएंगे। प्रैक्टिस आपकी स्टार्ट होगी लाइव रात को 8 बजे से। उस पूरे बैच में केवल हमारा टारगेट होगा अच्छे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराना और आपको बहुत ही बढ़िया अप्रोच बताना क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। तो जुड़ जाइए हमारे साथ रात को 8 बजे लाइव सेशन में, जहां आपको चारों सब्जेक्ट की प्रैक्टिस स्टार्ट हो जाएगी और करते हैं प्रैक्टिस एक साथ। थैंक यू सो मच।